हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने Vivo Y27 एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपके मोबाइल फ़ोन में स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम आ रही है तो इसके सॉल्यूशन के लिए आपको करना क्या है। सबसे पहले तो आपको है ना अपने मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करना है। ठीक है, मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करने के लिए मोबाइल फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। ठीक है, तो थोड़ी देर में आपकी स्क्रीन के सामने ये वाला पेज ओपन होगा छोटा सा, इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई कमी आ जाती है तो वो कमी जो है दूर हो जाती है। कमी क्या हो सकती है, देखिए हमारा मोबाइल फोन जो हैंग करता है, मोबाइल फोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है, ऐसी बहुत सारी एंड्रॉइड सिस्टम की जो प्रॉब्लम होती है वो सॉल्व हो जाती है मोबाइल फोन को रीस्टार्ट करने से। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस करना यह है कि आपके मोबाइल फ़ोन का अगर ब्लूटूथ अगर किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड होगा ना, तो आपके फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है, तो आपको अपने ब्लूटूथ को बंद करके रखना है। और यहाँ पर आपके मोबाइल फ़ोन का एयरप्लेन मोड अगर चालू होगा ना, तो एयरप्लेन मोड को भी आपको बंद करके रखना है। ठीक है, और आपका मोबाइल फ़ोन का जो अगर आपका मोबाइल फ़ोन साइलेंट मोड पर एक्टिवेट है तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन को साइलेंट मोड से हटा के रखना है। ठीक है ना, तो ये 2-3 सेटिंग मैंने आपको बताई है ना, इन तीनों में से कोई भी सेटिंग अगर चालू रहेगी तो आपके फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती, तो आपको इन्हें जो है बंद करके रखना है। इन्हें आपको तब चालू करना है जब आप इनका यूज़ करेंगे, अदरवाइज बाकी समय बंद करके रखना है। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस करना है क्या है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन का ना सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हमारे फ़ोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर कभी अपडेट आता है तो कभी कभार पता नहीं लग पाता कि अपडेट आया हुआ है। तो मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर होता है वो अपडेट ना होने के कारण भी हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम के अंदर ना कुछ कमियां आने लग जाती हैं। तो आपके फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर है वो आपका अपडेट है या नहीं, आपको चेक कैसे करना है। देखिए इसके लिए आपको सबसे पहले तो है ना मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। ठीक है, इसके बाद आपको जो है मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज के अंदर आपको ना नीचे की साइड ये सिस्टम अपडेट का ऑप्शन टैप करना है। तो आपको जो है ना इस वाले पेज पे अगर कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप कर देना है। इससे आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाएगा और आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला काम करना क्या है कि देखिए आपके मोबाइल फ़ोन का जो स्पीकर होता है ना, उसे आपको हल्के हाथों से किसी रुई या ब्रश से साफ कर लेना है। होता क्या है कि हमारे फ़ोन के स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल मिट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण फ़ोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है। तो अपने मोबाइल फ़ोन के स्पीकर को आपको ना हल्के हाथों से साफ करना है, ज़्यादा ताकत नहीं लगानी है, नहीं तो स्पीकर के अंदर के पार्टिकल डैमेज हो जाएंगे, स्पीकर पूरा खराब हो जाएगा। इसलिए ध्यान रखना है, हल्के हाथों से साफ करना है। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर आपको आखिरी प्रोसेस ये करना है कि आपको ना अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है। ठीक है, देखिए दोस्तों, मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस अगर काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज़ फ़ोन को रीसेट करने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज के अंदर आपको ना नीचे की साइड ये ऑप्शन मिल जाएगा सिस्टम का, इसे टैप करना है। इसके अंदर आपको रीसेट ऑप्शन मिलेगा, इसे टैप करना है। इसके अंदर आपको सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। इससे आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके मोबाइल फ़ोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके मोबाइल फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। तो ये 2 काम आपको पहले करना है, उसके बाद ही आपको अपने फ़ोन को रीसेट करना है। ठीक है, तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज़ करेंगे तो इससे आपके फ़ोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी आपकी स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको करना क्या है, देखिए आपके मोबाइल फ़ोन का जो सर्विस सेंटर होगा वहाँ पर आपको चले जाना है, अपना फ़ोन वहाँ पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से आपकी ये प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन आपको बताए हैं वो मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के ज़रिए बताए हैं। अगर मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी की वजह से आपकी ये प्रॉब्लम आ रही है तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, अदरवाइज़ आपको अपने फ़ोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा। ठीक है।